सबसे पहले जो शरबत है, खांसी का शरबत है, वो है कॉम्बिनोल। कॉम्बिनोल ई सिरप जो है वो सबसे बेहतरीन शरबत है। इसका जो रिज़ल्ट है बहुत ज़बरदस्त है और ये खुश्क खांसी के लिए ज़्यादातर इस्तेमाल किया जाता है। खुश्क खांसी जो होती है जिसमें बलगम नहीं आती, सिर्फ एक खांसी होती है, तो इस किस्म की खांसी में जो कॉम्बिनोल सिरप है ये बहुत ही ज़बरदस्त है। इसकी जो कंपोजिशन है उसमें अमाइनोफाइलिन है और अमोनियम क्लोराइड है और ये खुश्क खांसी के लिए बहुत ही मुफीद सिरप है। अगर आपको खुश्क खांसी है तो आप इसके लिए, इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा है, आप इसके लिए कॉम्बिनोल सिरप इस्तेमाल करें।